अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार दोस्तों। तो कैसे हो आप सब? शायद आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम बनाएंगे 2 माजा के डिब्बे से और 4 प्लास्टिक के होल से और एक पाइप लेने के बाद हम बनाएंगे एक मिनी पावर टेटर। गाइस एक रिक्वेस्ट है, इस पे मत करना गाइस, वन बाय वन स्टेप बाय देखते रहना लास्ट तक। तो देख रहे हैं हम तो कैसे बना रहे हैं। तो ऐसे एक पाइप लगाते हैं, तो ऐसे आटा लगाते हैं। तुम लोग आटा भी लगा सकते हो कि मैंगो का आटा है। 2 पाइप इधर लगा सकते हो। ये चक्का का गियरिंग है और ये एक चक्का है। चक्का के अंदर ये जो रॉड है ना, रॉड पूरा इसमें प्लास्टिक का अंदर घुसा देंगे। तो आप लास्ट तक बने रहना गाइस। ये आटा तुम भी लगा सकते हो या फिर नहीं, कुछ भी नहीं तो ठीक है, देखते रहो। हाँ गाइस, आप लोगों को एक रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, और फेसबुक पर देख रहे हो तो फॉलो करना, और यूट्यूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।